बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। आज रात और जुम्मा 17 सितंबर के रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और किस दिन से धुआंधार और ज़बरदस्त मानसून बारिशें और ठंडी हवाएं धूम मचाने वाली हैं और गर्मी से किस दिन जान छूटेगी, ताज़ा तरीन अपडेट पेश खिदमत है। नाजरीन, मौसम की लम्हा ब लम्हा और बर वक्त दुरुस्त अपडेट्स के लिए बराह मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मतला साफ़ और मौसम खुश्क। महकमे मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज रात और जुमा 17 सितंबर के रोज़ भी मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम गर्म, मरतूब और खुश्क रहेगा। किसी खातिर खा बारिश का कोई इम्कान नहीं। ताहम ज़ेरी सिंध और शुमाल मशरक़ी पंजाब में सिर्फ चंद एक मकामात पर गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश के कुछ इम्कानात बन सकते हैं। कराची समेत सिंध, जनूबी पंजाब समेत पंजाब, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और लाहौर, सियालकोट, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान समेत मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में आने वाले 2 से 3 दिन तक खुश्क, गर्म और मरतूब मौसम का सिलसिला ऐसे ही जारी रहेगा। सिर्फ इक्का दुक्का मकामात पर लोकल डेवलपमेंट के साथ बारिश के इम्कानात बन सकते हैं। वेदर लवर्स, सिर्फ 2 से 3 दिन बाकी मानसून बारिशों के नए सिलसिले की बड़ी खबर आ चुकी है। इंशाअल्लाह एतवार, सोमवार 19-20 सितंबर तक बारिशों का नया सिलसिला बालाई पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों से शुरू होगा, जो मंगल और बुध 21-22 सितंबर तक सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान समेत मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिशों का ये सिलसिला फैल जाएगा और वक्फे वक्फे से आने वाला पूरा हफ्ता मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा। सिर्फ 2 से 3 दिन की बात, इंशाअल्लाह आने वाला पूरा हफ्ता मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों, ठंडी हवाओं और बादलों के बायस मुल्क भर में जारी गर्मी की लहर ख़त्म होगी और मौसम इंतहाई खुशगवार रहने की तवक्को है। पिछले 24 घंटों के दौरान सुबह सिंध में चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश हुई। सबसे ज़्यादा बारिश सिंध के इलाके हैदराबाद में 12 मिलीमीटर, मिट्ठी 9, टंडोजाम 8, शहीद बेनज़ीराबाद 7, सकरांड 6, बदीन 3 और ठट्ठा में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। इसके अलावा कराची और मलिका इलाकों में भी गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश हुई। पिछले 24 घंटों के दौरान सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत तुरबत में 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।